नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास एक ये कार टेप आया हुआ है। बहुत ही पुराना बनने के लिए आया है। हमने इसका ढक्कन पहले से खोल कर रख दिया है और ये ऑन नहीं हो रहा है और कोई भी आवाज़ भी नहीं आ रही है, किसी प्रकार के साउंड भी नहीं आ रहा है। तो इसमें जो सामने कोई इंडिकेटर शायद नहीं लगा होगा या लगा होगा, हमें नहीं मालूम, लेकिन यहाँ जो डिस्प्ले आना चाहिए USB वगैरह का, वो भी नहीं आ रहा है। ये स्पीकर वायर हैं, हम इसको स्पीकर जोड़ देंगे। और ये प्लस 12 वोल्ट है सप्लाई है और ये निगेटिव है माइनस, जिसमें हम 12 वोल्ट बैटरी सप्लाई जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद अब हम इसको ऑन करेंगे, इसमें सप्लाई देंगे। मैं सप्लाई दे दिया, लेकिन कुछ भी डिस्प्ले नहीं आ रहा है। ये ऑन ऑफ स्विच है, लेकिन ये ख़राब है, पहले से ही ख़राब है। ये डायरेक्ट किया हुआ है इसमें, इसलिए इसको देखने की ज़रूरत नहीं है। और हम आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करके बताते हैं ये कहाँ कहाँ और क्या क्या इसमें चेक किया जाएगा। पहले जो ये डिस्प्ले नहीं चल रहा है, पहले हम इसको खोल के इसकी IC ये 2 नंबर पिन इसकी इनपुट है, जिसमें 40-44 TDA 44-44 IC लगी हुई है। इसकी 2 नंबर पिन इनपुट है, लेकिन इस पर कोई भी हमिंग नहीं आ रही है रखने पे। अब इस पर कोई भी हमिंग नहीं आ रही है और ये 5 वोल्ट सप्लाई इसमें जाती है। पता नहीं ये सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है। यहाँ एक 7805 IC लगी हुई है, जो ये USB बोर्ड होता है उसी को चलाने के लिए ये IC लगी होती है। देख सकते हैं आप इसका नंबर 7805। अब पहले तो हमको चेक करना है कि यहाँ इसमें सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है, इस बोर्ड में सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है। तो सबसे पहले हमें मीटर की मदद से सप्लाई चेक करनी है। ये मीटर है हमारा, इसको 20 के रेंज में रख लेते हैं। और ये हमारा निगेटिव पॉइंट है और ये रेड वाला प्लस है। आपको थोड़ा जूम करके दिखाते हैं। जूम करने पे दिखाई नहीं देगा। तो ये मेन फिल्टर पर ही चेक कर सकते हैं कि यहाँ 12 वोल्ट सप्लाई आ रही है कि नहीं। एक मीटर हमने निगेटिव पे लगा लिया है, दूसरा है पॉजिटिव है, जिस पे 15 वोल्ट सप्लाई दिखा रही है। 15 वोल्ट सप्लाई क्यों दिखा रही है? इसको केवल 12 वोल्ट दिखाना चाहिए, लेकिन ये लगभग 15-16 वोल्ट दिखा रहे। इसका मतलब है कि जो यहाँ IC लगी हुई है ये इस पर लोड नहीं पड़ रहा है। या तो हो सकता है बीच से कहीं ये ब्रेक हो, या IC सारे ख़राब हों, सारे कंपोनेंट सप्लाई पास नहीं हो रही है, जिसके कारण से ऐसा हो सकता है। तो ये उसके बाद यहाँ सप्लाई आ रही है। यहाँ सप्लाई आने के बाद
ये इसी ट्रैक के द्वारा होते हुए ये आईसी के 10 नंबर पिन पे जाती है। यहाँ भी देखिए आ रही है 16 वोल्ट नंबर पिन है, 11 नंबर पिन पे 16 वोल्ट आ रही है। इस पर भी आ रही है 16 वोल्ट और ये दूसरे वाले आईसी पर भी प्लस सप्लाई आ रही है। अब यहाँ जो ये 7805 लगी हुई है, इसके आउटपुट पे हमें 5 वोल्ट मिलना चाहिए, जिससे कि ये बोर्ड हमारा ऑन होगा यूएसबी वाला। तो ये आईसी यहाँ लगी हुई है, जिसके इनपुट पिन पर हम आपको बड़ा करके दिखाते हैं। जिसके इनपुट पिन पर तो हमें 15 वोल्ट आ रहे हैं। ये बीच के ग्राउंड है और ये आउटपुट है, जिस पर भी 16 वोल्ट दिखा रहा है। तो ये आईसी ख़राब नहीं है। इसमें हुआ क्या है कि इस बीच वाली पिन पे निगेटिव नहीं आ रहा है, जिससे ये आईसी ऑपरेट नहीं हो रही है। यहाँ देखिए ये ट्रैक जो है ग्राउंड वाला ये कटा हुआ है, ये किसी कारणवश कहीं शॉर्टिंग हो जाने के कारण ये कट गई। अब इस तरफ तो हम चेक करेंगे कुछ नहीं, लेकिन इस तरफ चेक करेंगे तो अभी हमको 16 वोल्ट दिखाई देगा, देखिए, जो कि ये निगेटिव पॉइंट है। तो हम इसको यहाँ से एक तार जोड़ देंगे पहले। सबसे पहले इसमें एक तार जोड़ते हैं, तो उसके बाद आपको ये आईसी का भी ग्राउंड पॉइंट है, जोड़ दिया हमने। आपको सुनाई दी होगी, स्पीकर से आवाज़ भी आई। अब आईसी के आउटपुट पर हम 5 वोल्ट चेक करेंगे। ये देखिए 5 वोल्ट आ गया। ये आईसी का आउटपुट है, 3 नंबर पिन। 1 नंबर पिन पे 12 वोल्ट 14 वोल्ट दिखाने लगा, जो पहले 16 वोल्ट दिखाता था, और आउटपुट पे 5 वोल्ट दिखाने लगा। ये देखिए। और अब हम आपको दिखाएं सामने से, इसमें एक लाइट भी जलने लगी, ये जो कि नहीं जल रही थी अभी, लेकिन इसका डिस्प्ले अभी भी नहीं आ रहा है। डिस्प्ले इसका अभी भी नहीं आ रहा है। अब आईसी को चेक करना है सही है या ख़राब है। तो सबसे पहले तो सप्लाई तो यहाँ आ ही रही थी, निगेटिव नहीं पास हो रही थी, जो हमने जोड़ दिया। अब हमने एक स्पीकर का वायर जोड़ा हुआ है सिर्फ किसमें, हरे वाले में। तो हरा कौन सा है, ये आईसी की 2 नंबर पिन है, इनपुट है। यहाँ रखने पे आवाज़ आनी चाहिए, ये देखिए आ रही है। ये हमने स्पीकर यहाँ रखा हुआ है। इसका जब इस तरह से इनपुट पर रखने पे इस तरह से आवाज़ आए, तो आपको समझ लेना चाहिए कि आईसी पूरी तरह से सही है। आईसी में कोई छेड़खानी नहीं करनी है। अभी हमने दूसरी आईसी नहीं चेक की है, सिर्फ यही एक ही आईसी चेक की है। दूसरी आईसी को भी चेक कर लेते हैं। सप्लाई तो उसमें आ ही रही थी, सप्लाई चेक करने की ज़रूरत नहीं है। और यदि उस पर सप्लाई आ रही है और आप इनपुट पिन पे जो है कोई चिमटी या स्क्रू ड्राइवर रखते हैं, तो इसी तरह से आवाज़ आनी चाहिए। अगर इस तरह से आवाज़ नहीं आ रही है, इस तरह से या और भी तेज़ आवाज़ आनी चाहिए। अगर ऐसी आवाज़ें नहीं आ रही है, तो आपको स्पीकर आपका सही होना चाहिए, वायर कनेक्टिविटी होनी चाहिए। तब आपको तुरंत समझ लेना चाहिए कि हमारी आईसी ख़राब है, उसमें और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सीधा आईसी चेंज कर देनी है। ये देखिए हमने ग्रे वाले तार में स्पीकर जोड़ दिया है, और ये हरी वाली, ये ग्रे वाली। अब इसमें 2 नंबर पिन ये है, कुछ आवाज़ नहीं आ रही है। और इस पर सप्लाई हम चेक कर लेते हैं, सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है। इसकी 11 नंबर पिन है ये।
सप्लाई भी आ रही है। इसका मतलब ये आईसी ख़राब है। और ये वाली पे भी आ रहा है 11 नंबर पिन पे ये आईसी पे आवाज़ आ रही थी यहाँ रखने में, उस पर नहीं। ये ख़राब है, ये सही है। लेकिन अभी ये हमारा बोर्ड ये ऑन नहीं है। इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले यहाँ जो है 5 वोल्ट आता है आईसी पे तो हमने चेक कर लिया। आईसी पे तो जो 7805 लगी है वहाँ तो 5 वोल्ट आ रहा है, लेकिन इस पर देखना है कि 5 वोल्ट आ रहा है कि नहीं। इस पर भी हमारा 5 वोल्ट आ रहा है, देखिए इस पर भी हमारा 5 वोल्ट आ रहा है, तब भी ये नहीं चल रहा है। तो इसका मतलब ये ख़राब है। अब इसमें आप कुछ रिपेयर, ये होता नहीं रिपेयर, आप इसमें कुछ कर नहीं सकते। तो इसमें आप सिर्फ एक ही ऑप्शन आपके पास बचता है कि आप इसमें नया लगा दें। हमने नया पहले से निकाल के रखा हुआ है ये। अब इसमें कुछ भी आपको करना नहीं है, केवल ये वाला वायर आपको उखाड़ना है 5 वोल्ट सप्लाई वाला, और वही सप्लाई इसमें लगा देनी है। ये देखिए ऑन हो गया। और बहुत ही आसान है। फिर ये ऑडियो वाला जैक इसको चिपकाया हुआ है। ऑडियो वाला जैक इसमें आप ऑडियो में लगा दीजिए। ये आईसी ख़राब ही है जिसमें ये जुड़ा हुआ है पहले से, और इसको हम निकाल के हरे वाले में लगा देते हैं। देखते हैं आवाज़ आने लगी कि नहीं। ये पूरी तरह से सही हो गई है। इसका बोर्ड ये रिपेयर होता नहीं, इसलिए इसको चेंज करना ही पड़ेगा। ब्लूटूथ मोड हम आपको बहुत ही आसान तरीके से बताते हैं। और आप हमारे चैनल पर नए हैं, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो भी आपकी कोई टेप रिकॉर्ड हो, टीवी हो, कोई प्रॉब्लम हो, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। हो सकता है हम उसकी आपको रिपेयर करने की विधि बता सकें। जो भी हमको आता हो छोटा मोटा ज्ञान। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।